हेलो फ्रेंड, मेरा नाम अमित है और आज ये मेरे पास 1952 का होम थिएटर वो आया है, एम्पलीफायर आया हुआ है। इसमें साउंड की प्रॉब्लम है कि आवाज़ नहीं आ रही है। किसी भैया को दिखाया था और उन्होंने कहा था 5200 के ट्रांजिस्टर ख़राब हैं। और जो भैया मेरे पास लेके आए थे इन्होंने कहा था भैया आप चेक कर लेना, तो मैं इसे चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर तो साउंड आ रहा है, यहाँ तक साउंड आ रहा है और सब कुछ चेक करने के बाद यहाँ तक साउंड आ रहा है। मैं चेक किया, पेचकस यहाँ पे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। हाथ से टच करके देखा तब भी स्पीकर में आवाज़ आ रही थी। ये बोल रहा है। अब मैं इसके वॉल्यूम को चेंज करूँगा। ये बटन है, इसको देखूँगा कि कहीं ये तो लूज़ नहीं है। ये करने के बाद मैं आपको भी देखता हूँ। मैंने वॉल्यूम डाल दिया है मैंने इसमें। वॉल्यूम डालने के बाद आप ये देखिए, इसमें म्यूज़िक की आवाज़ आपको बाकायदा सुनाई देगी। म्यूज़िक सब सही बज रहा है, मैंने चेक किया। ओके, मेरी वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, शेयर करना।